नमस्कार। आज का केस एक 3 साल के बच्चे से रिलेटेड है। 101 फीवर, सर्दी, खांसी और ऑलरेडी ट्रीटमेंट चल रहा था, लेकिन फैमिली टेंशन में थी। उनका सिंपल सवाल था, डॉक्टर साहब, फीवर 2 से 3 दिन से है, क्या दवाई चेंज करनी चाहिए? आज इस वीडियो में मैं आपको इसी रियल कंसल्टेशन के थ्रू समझाऊंगा वायरल फीवर में कब पैनिक होना चाहिए और कब बिल्कुल नहीं। पेरेंट्स अपने 3 साल के छोटे बच्चे को लेकर क्लिनिक आए थे। बच्चे को 101 फ़ारेनहाइट फीवर था। सर्दी और हल्की खांसी भी थी। थोड़ी वीकनेस भी पेरेंट्स नोटिस कर पा रहे थे। ट्रीटमेंट भी 3 दिन से चल रहा था, लेकिन घर के दूसरे मेंबर्स ने सजेस्ट किया, सेकंड ओपिनियन ले लो, मेडिसिन चेंज करा लो। ये सिचुएशन ऑलमोस्ट हर घर में होती है। सबसे पहले एक इम्पॉर्टेंट बात समझिए, 2 से 5 दिन तक वायरल फीवर रहना कभी कभी कॉमन होता है। हर फीवर में एंटीबायोटिक देना जरूरी नहीं होता। वायरल फीवर में क्या होता है? बॉडी का इम्यून सिस्टम वायरस से फाइट करता है। फीवर एक्चुअली बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है। इसीलिए सिर्फ फीवर आना मतलब सीरियस इन्फेक्शन नहीं होता। ट्रीटमेंट का मेन एम होता है चिल्ड्रन को कंफर्टेबल रखना। इस केस में मैंने पूरा ट्रीटमेंट चेंज नहीं किया, लेकिन सिम्टम्स के हिसाब से थोड़ा मॉडिफिकेशन ज़रूर किया। फीवर कंट्रोल का डोज एडजस्ट किया, हाइड्रेशन पे स्पेशल फोकस दिया, कफ के लिए सपोर्टिव एडवाइस दिया और सबसे इम्पोर्टेंट पेरेंट्स को मॉनिटरिंग गाइडेंस दी। अननेसेसरी मेडिसिन्स अवॉइड करना भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। पेरेंट्स को मैंने कुछ सिंपल बातें समझाई। नंबर 1, चाइल्ड को पानी और लिक्विड फ्लूइड्स देते रहिए। नंबर 2, 101 फीवर भी मैनेजेबल होता है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं। नंबर 3, अगर फीवर 103 क्रॉस करे या चाइल्ड इनएक्टिव हो जाए तो तुरंत हॉस्पिटल में या डॉक्टर को दिखाए। नंबर 4, अगर चिल्ड्रन को फास्ट ब्रीदिंग हो तो उसे इग्नोर बिल्कुल ना करे। नंबर 5, खुद से एंटीबायोटिक या कोई अलग से एक्स्ट्रा मेडिसिन देना शुरू ना करे। मोस्ट वायरल फीवर्स प्रॉपर केयर से ठीक हो जाते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट, पेरेंट्स को कब सीरियस होना चाहिए। अगर फीवर 3 से 4 दिन से ज़्यादा कंटिन्यू हो रहा हो, बार बार पीरियडिकली बढ़ रहा हो, चिल्ड्रन बिल्कुल खाना पीना कम कर दे, बंद कर दे, बार बार वोमिटिंग हो, या चिल्ड्रन अनयूजुअली स्लीपी या लिथार्जिक हो, या उसे कन्वर्जन आए, तो ये रेड फ्लैग साइंस होते हैं। इस सिचुएशन में डिले बिल्कुल नहीं करना चाहिए। प्रिवेंटिव हेल्थ सबसे पावरफुल मेडिसिन है। रेगुलर हैंड हाइजीन फॉलो करें, सीज़न चेंज में इम्यूनिटी का ध्यान रखें, वैक्सीनेशन शेड्यूल मिस ना करें, क्राउडेड जगह पर फीवर के टाइम में अवॉइड करें और चाइल्ड को प्रॉपर स्लीप टाइम मिले, ये बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। पेरेंट्स का टेंशन नेचुरल होता है, लेकिन हर फीवर डेंजरस नहीं होता। राइट गाइडेंस, टाइमली कंसल्टिंग एंड प्रॉपर मॉनिटरिंग, इन 3 चीज़ों से चाइल्ड को कम्प्लीटली सेफ रख सकते हैं। अगर आप पेरेंट हैं तो याद रखिए, पैनिक नहीं, अवेयरनेस ज़रूरी है। अगर आपको यह वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो शेयर करिए, ताकि और पेरेंट्स अननेसेसरी टेंशन ना लें। कमेंट में ज़रूर बताएं आपके चाइल्ड को फीवर में सबसे पहले कौन सा सिम्टम्स होता है। धन्यवाद।